आज मैं अब सर्दी का समय आ गया है, सर्दी जुकाम से बिल्कुल माथा भारी भारी जो है, देह में थोड़ी फीवर भी, बुखार भी लगी रहती है। सर्दी जुकाम से बिल्कुल माथा भारी भारी हो जाता है, नाकों से पानी आना शुरू हो जाता है। उसमें हमारे जो हवा का ये परिवर्तन है, मौसम के परिवर्तन के चलते ऐसा अवस्था हो जाता है इस समय कि आदमी सर्दी जुकाम से परेशान होता है। तो उसमें घबराने की बात नहीं है, किसी भी तरह का दवा वैसा नहीं लेना है एलोपैथिक वगैरह कि आपके शरीर में वह जो सर्दी है, जो एलर्जी है, उसको सुखवा दे और सुखा करके वही कफ जो है आपके शरीर में एक बीमारी का कारण बन जाए। तो प्रिय मित्रों, मैं बता रहा हूं, यह जो शहद है, इस शहद को अगर हम प्रयोग करते हैं, यह गुणवाही है। जिस चीज के साथ यह मिल जाता है उस चीज का असर जो है यह चौगुना कर देता है। तो आप इस समय जो है ऐसे भी आप प्रयोग कर सकते हैं। सर्दी के मौसम आ गया हुआ है, 2-4-10 दिन तक आप ऐसे प्रयोग करेंगे तो आपके शरीर में जो है रोग प्रतिरोधक क्षमताएं बढ़ेगी और सर्दी जुकाम से लड़ने की आपके शरीर में क्षमता बनेगी और भूख भी खुल करके लगेगी, नींद भी अच्छा लगेगा। तो मैं बता रहा हूं कि आधा चम्मच अदरक ले लीजिए और अदरक के कूट कर करके और उसमें से आधा चम्मच रस निकालिए। तुलसी के पत्ती के द्वारा आधा चम्मच रस निकालिए और 1 चम्मच शहद में प्रतिदिन उसको बढ़िया से फेंट कर करके और पीजिए, उसको चाटिए। यह एक ऐसा दिव्य औषधि आपको तैयार हो गया कि अदरक जो है अनेकों तरह के एलर्जियों को समाप्त करने वाला, आपके अग्नि को प्रदीप्त करने वाला और जो सुषुप्त अवस्था में अग्नि पड़ गई है उसको प्रदीप्त करने वाला, अगर अग्नि शरीर में नहीं है, अगर जो शरीर ठंडा पड़ जाता है वह मुर्दे में गिनती हो जाता है। अग्नि तत्व बनाए रखने के लिए यह जो है अदरक जो है बहुत ही बढ़िया चीज है। और तुलसी तो माँ है, इनकी उपमा औषधि से क्या किया जाए। यह तुलसी का पौधा तो जीवन दायिनी, यह एक ऐसी जड़ी बूटी है जिसका प्रयोग हमको नित्य प्रति करना चाहिए। आधा चम्मच जो है तुलसी का रस और नहीं तो 10 पत्ते, हमारे गुरुदेव भगवान गीता घाट स्वामी बोलते थे कि 9 जो है तुलसी का पत्ता और 2 मरीच जो है काली मिर्च, यह जीवन पर्यंत मनुष्य को खाना चाहिए। मनुष्य के दिमागों की गर्मी जो हो जाती है उसको ये शीतलता प्रदान करता है, आयुष बढ़ती है, मस्तिष्क की स्मरण शक्ति बढ़ती है। तो प्रिय मित्रों, मैं सर्दी जुकाम में बता रहा था, अभी मैं उस पर बात कर रहा हूं कि आप जो है आधा चम्मच अदरक का रस, आधा चम्मच तुलसी का रस और 1 चम्मच शहद का प्रयोग लेने से इसकी शक्ति 10 गुना बढ़ जाती है। और इसको दिन में 3 बार इस्तेमाल करें। भोजन करने से 1 घंटा पहले, भोजन करने के 2 घंटे के बाद किसी भी तरह के औषधि आयुर्वेद बढ़िया पड़ता है। और इसको गुनगुना सुबह में तो एक बार खाली पेट ले लीजिए, शाम को जो है आप भोजन करने के बाद इसको आधा घंटा के बाद ले लीजिए और इसको इस तीनों रसायन को मिला करके और चाट लेने के बाद में गुनगुना पानी जो है आधा गिलास पीजिए। देखिए तत्क्षण यह आराम देगा और यह शरीर में किसी भी प्रकार का हानि करने वाला नहीं है। सब करते हुए भी आप, यह सब औषधि को लेते हुए भी आप अपने शरीर पर ध्यान दीजिए। शरीर जो है जैसे किसी भी तरह की कोई गाड़ी हम खरीद लेते हैं शौकेस से जब आती है तो उसका ईंधन डीजल या पेट्रोल होता है और डीजल पेट्रोल के जगह पर हम वहां केरोसिन तेल डाल देते हैं, उसमें पानी डाल देते हैं, उसमें अनेकों तरह का, अगर मान लीजिए कोई फल के जूस ही डाल देते हैं तो गाड़ी तो बनाया गया हुआ है अपने डीजल पेट्रोल के लिए। तो यह शरीर जो बनाया गया हुआ है यह शुद्ध आहार के लिए बनाया गया है। इसमें बीड़ी का धुआं लेते हैं, खैनी खाते हैं, ये बताइए यही आहार है इस गाड़ी का जी। तो कहने का मतलब है कि हम किसी भी तरह करके बताइए दुकान पर कि कैसे कैसे लोग बना करके देते हैं। हमारा जीवन इतना असंयमित हो जा गया है कि हम जो इस शरीर में डालना नहीं है हम उस कचरे को डाल करके और ये भगवान के दिए हुए अनमोल शरीर को गलत तरह से इस्तेमाल करते हैं और कचरा से भर देते हैं, जिसका दुष्परिणाम हमको भोगना पड़ता है। हॉस्पिटल में वार्ड नंबर 33 में जाने से पहले आप अगर विचार कर लें तो शरीर जो है जब रोगी हो जाता है तो बहुत सारी दवाइयां फेल कर जाती है। प्रिय मित्रों, मैं आपको सिर्फ केवल एक जगाने के लिए मैं वीडियो बनाता हूं कि आप अपने शरीर के प्रति सावधान रहें। यह शरीर जो है परमात्मा का दिया हुआ दिव्य अनमोल उपहार है। ध्यान से जुड़िए, ध्यान नहीं है तो जीवन में कुछ नहीं है। मैंने देखा है
कि बहुत सारे लोग हैं, बहुत चिंता, परेशानी, हेडक, टेंशन। क्यों? हानि हुआ तो परम प्रभु का लाभ हुआ। आप कर्म कर सकते हैं, कर्माधीन फल है, लेकिन जो आप सोचते हैं कि मैं यह अमुक कार्य को कर रहा हूं और इस कार्य को कर लेने के लिए मेरा अस्थाई हो गया है, कोई चीज अस्थाई नहीं है। अगर अस्थाई है तो आपका वही आत्मा है जो हर क्षण सदैव सुख में भी अस्थाई है, दुख में भी अस्थाई है। लेकिन मन जो है किसी भी तरह के संयोग में होने से अपने को सुख और दुख का अनुभव करता है, लेकिन वास्तव सुख तो परमात्मा के चरणार बिंदु में है। आप अपने को मालिक न समझ करके परमात्मा को मालिक बना करके आप नित्य प्रति जो भी काम करते हैं उनके समर्पण भाव से करते जाइए। हानि और लाभ को केवल देखते बन जाइए, दृष्टा बन करके साक्षी भाव में आप हमेशा जीवन को यापन कीजिए। महात्मा बुद्ध ने एक ऐसा हम लोगों को सूत्र दिया विज्ञान भैरव तंत्र में, और हमारे बहुत सारे जो योगाचार्य हैं, ऋषि वेद मनीषी हैं, कुछ ऐसे भी चीज जो हैं जो हमारे ध्यान को साइड में लगा करके कर्मकांड की महानता दे दी गई। कर्मकांड प्रिय मित्रों जो है आदमी को थकाने की एक विधा है, एक प्रक्रिया है। जब मनुष्य कर्म कांड से जब थक जाता है, उपराम हो जाता है, तो ध्यान की स्थिति में आ जाती है। और ध्यान मूलम गुरुर मूर्ति, पूजा मूलम गुरुर पदम। तो ध्यान जो है, ध्यान से आप जुड़िए। अगर ध्यान नहीं है तो कुछ नहीं है। हरि ओम।